So write down next problem. A beam section A beam section 300 mm wide and 560 mm deep is reinforced with 4 numbers of bar of 25 mm diameter in the tensile zone. And four bars of 12 mm diameter in compression zone. The cover to the center of both reinforcement is 40 mm. Determine the moment of resistance of the section if M20 grade of concrete and HYSD bars are used. Okay, let's solve this problem. So write down first step. Is given data. A beam section 300 mm wide and 560 mm deep means they have given the width of beam B is equal to 300 and effective depth D is equal to 560 mm. After that they are given area of steel, okay, in the tension zone and compression zone. Okay, in tension zone I will assume AST is equal to 4 into pi by 4 into 25 square. This is the area of steel in the tension. How much it is? 1963.49.5 mm². This is the area of steel in tension. Similarly, ASC, area of steel in compression, they have given
4 numbers of bar and 12 mm diameter. 4 into pi by 4 into 12 square. 452.3. I will consider 0.4 mm square. Again, they have given the cover to the center of both reinforcement is 40 mm. Means DC is equal to 40 mm. And lastly, they have given the M20 grade of concrete, which gives the sigma CBC 7 Newton per mm square, and they have given the HYSD bar. So I will assume Fe415. So sigma ST is equal to 230 Newton per mm square. So from sigma CBC we will find the modular ratio. So M is equal to 280 divided by 3 sigma CBC, which is equal to 13.33 is the modular ratio. Draw the cross section of the beam. At the bottom they have given the 4 numbers of bar, at the top also 4 numbers of bar, 12 and 25. This is the AST. This is the ASC. Area of steel in compression, area of steel in tension. Just I will assume here the neutral axis. This is the stress strain curve. So this is sigma ST by M. This will be the sigma CBC. I will assume this as the depth of neutral axis X. So see, they have given the cover at bottom and top is equal to 40 mm. So DC is equal to 40 mm. Now first step is that equate the moment area. So write down, therefore equating the moments of area of compression concrete, area of compressive concrete and
the area of compressive steel. Area of compressive steel expressed equivalent or expressed in equivalent. Therefore, B into x into x by 2 इस पोर्शन का जो कॉन्क्रीट रहेगा वो B into x by 2 प्लस अब यहाँ पे स्टील भी गिवन है कॉन्क्रीट एरिया में स्टील भी गिवन है तो उसका भी मोमेंट एरिया हमें लेना पड़ेगा ASC into MC minus 1 into x minus DC. स्टील का आपलं ASC है कॉन्क्रीट मधलं स्टील ASC आहे ह्या पोर्शन मध्ये तर त्याचा मोमेंट एरिया घ्यायचा आहे तर सगळ्यात आधी त्याचा एरिया घ्यावा लागेल म्हणून ASC into MC minus 1 हे कशासाठी घेतलं आहे हा मॉड्यूलर रेशो घेतलेला आहे इक्विवेलेंट करण्यासाठी मॉड्यूलर रेशो आपण घेतो तर MC काय हा त्याला आपण अल्टिमेट केलेला आहे मॉड्यूलर रेशोला अल्टिमेट केलेला आहे तर तो म्हणजे MC आहे अल्टिमेट कसं करणार जो मॉड्यूलर रेशो आहे त्याला 1.5 ने मल्टीप्लाय करणार ठीक आहे तो MC minus 1 इंटू अभी इंटू क्या करना है डिस्टेंस कहां तक न्यूट्रल एक्सिस तक तो डिस्टेंस कहां से कहां तक लेना पड़ेगा आपको यह है आपका न्यूट्रल एक्सिस तो ही डिस्टेंस घ्यावा लागेल तर हे डिस्टेंस किती असेल तुमचं ये डिस्टेंस कितना होगा x माइनस dc टोटल कितना है x है x x में से ये dc माइनस करेंगे तो ये डिस्टेंस मिल जाएगा आपको तो वही क्या है x माइनस dc इज इक्वल टू अभी जो कॉम्प्रेशन सॉरी टेंशन जोन का है स्टील उसका भी मोमेंट एरिया लेना है तो उसका सिंपली क्या करेंगे एएसटी इनटू एम इनटू एएसटी इनटू डिस्टेंस ये डिस्टेंस कितना है आपका डी माइनस एक्स सो हियर न्यू टर्म एमसी इज इक्वल टू 1.5 इनटू मॉड्यूलर रेशो सो 1.5 इनटू व्हाट इज द मॉड्यूलर रेशो 13.33 19. सो आई विल राउंड अप टू 20 कवर 40 mm ओके पुट द वैल्यू सो देयरफॉर व्हाट इज द बी बी इज द width of beam 300 mm into x square divided by 2 plus ASC 452.4 into MC is 20 minus 1 into x minus dc dc is 40 is equal to again m is the 13.33 into ast into 1963.5 into D is
560 minus x. So therefore 150 x square plus 8595.6 into x minus 40 is equal to 26173.45 into 560 minus x. तो यहाँ पे सिंपली मैंने ये टर्म को सिंप्लीफाई किया और ये टर्म को सिंप्लीफाई किया. आफ्टर दैट डिवाइड दिस होल इक्वेशन बाय 150. देयरफॉर एक्स स्क्वायर प्लस 57.30 इंटू एक्स माइनस 40 is equal to 174.49560 minus x. इसको इक्वेशन फॉर्म कीजिए. x square plus 57.30x minus 57.3 into 40, 57.3 into 40, 2292 is equal to 174.49 into 560. -174.49 x. सिंपली यहां पे ब्रैकेट मैंने सॉल्व किया है. देयरफॉर x स्क्वायर प्लस अभी x के टर्म कहां कहां है देखिए, यहां पे है और यहाँ पे है. 57.30x यहाँ पे माइनस है, इस साइड में आके प्लस हो जाएगा 174.49x माइनस 2292, ये यहाँ पे प्लस है, यहाँ जाके माइनस हो जाएगा 97714.4 is equal to 0. ये इक्वेशन फॉर्म हो गया. एक्स स्क्वायर इज इक्वल टू कितना होता है इसका एडिशन, 231.7x माइनस इसका कीजिए माइनस 2292 माइनस 97714.4. हाँ 0006.4 is equal to 0. ये इक्वेशन फॉर्म हो गया. अब इसको सॉल्व करने के बाद आपको x की वैल्यू मिलेगी 220.90. सो दिस इज द डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस. बट वी नो दैट the critical depth of neutral axis is given by that is xc is equal to k into d. Therefore, k is equal to what is k? M into sigma cbc divided by m into sigma cbc plus sigma st.
सो m इंटू सिग्मा सी बी सी डिवाइड बाय m इंटू सिग्मा सी बी सी प्लस सिग्मा एस टी इंटू डी. सो वॉट इज द m? m इज द 13.33. वॉट इज द वैल्यू ऑफ m? 13.33 इंटू सिग्मा सी बी सी 7 प्लस सिग्मा एस टी 230 इंटू इफेक्टिव डेप. आता 560 काय दिलेलं आहे त्यांनी? ओवरऑल डेप दिलेली आहे, बरोबर आहे ना? 560 मायनस डी सी, करेक्ट. सो इफेक्टिव डेप इज 520. 560 मायनस 40, कॅल्क्युलेट द डेप्थ ऑफ क्रिटिकल डेप्थ ऑफ न्यूट्रल ऍक्सिस. यस 150.00 07 mm. सो दिस इज द डेप्थ ऑफ क्रिटिकल डेप्थ ऑफ न्यूट्रल ऍक्सिस. ओके, नाउ यू नो x इज इक्वल टू xc. दिस सेक्शन इज कॉल्ड एज द बैलेंस सेक्शन. अगर आपका डेप्थ, एक्चुअल डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस जो कि बराबर है क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस के, तो वो सेक्शन कैसा रहेगा? बैलेंस सेक्शन. दिस इज द बैलेंस्ड सेक्शन. उसके बाद x इज लेस देन xc, x इज लेस देन xc, तो वो सेक्शन कैसा रहेगा? अंडर रेनफोर्स्ड. एंड x इज ग्रेटर देन xc, वो रहेगा आपका ओवर रेनफोर्स्ड. तो ये कौन सा सेक्शन है आपका? कैसा है? ओवर रेनफोर्स्ड है, बराबर. ओवर रेनफोर्स्ड है मतलब क्या है? तो उसकी वजह से क्या हो जाएगा कि जो स्ट्रेसेस इंड्यूस होने वाले हैं, सबसे पहले मैक्सिमम स्ट्रेसेस किस में इंड्यूस होंगे? कंक्रीट में होंगे, ठीक है. सो राइट डाउन द एक्चुअल न्यूट्रल एक्सिस, द एक्चुअल न्यूट्रल एक्सिस इज बिलो द क्रिटिकल न्यूट्रल एक्सिस. देयरफॉर द स्ट्रेसेस इन कॉन्क्रीट, the stresses in concrete will reach its maximum permissible value first. सो आई विल राइट हियर सिग्मा सी बी सी, इसको डैश करता हूँ, सिग्मा सी बी सी डैश, क्योंकि सिग्मा सी बी सी तो आपका है. क्या है वो? परमिसिबल या मैक्सिमम स्ट्रेसेस इन कॉन्क्रीट है. और ये क्या रहेगा? सिग्मा सी बी सी डैश, ये स्ट्रेसेस इंड्यूस्ड इन कॉन्क्रीट रहेगी. स्ट्रेसेस इंड्यूस्ड इन कॉन्क्रीट कैसे निकालेंगे? इज इक्वल टू सिग्मा सी बी सी इंटू एक्स माइनस डी सी डिवाइड बाय एक्स. तो सिग्मा सी बी सी आपको पता है 7 इंटू व्हाट इज एक्स? 220.90 माइनस डी सी इज 40 डिवाइड बाय 220.90.
sigma CBC dash is equal to (5.773) न्यूटन पर mm स्क्वायर। पर हमें क्या निकालना है, हमें कैलकुलेट करना है मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस। सो राइट डाउन मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस MR is equal to B into X into sigma CBC divided by 2 into D minus X by 3 plus MC minus 1 into ASC sigma CBC dash into D minus DC. So therefore MR is equal to B कितना है 200 300। okay B is 300 into what is the depth of neutral axis। अब यहाँ पे क्रिटिकल लेना है कि एक्चुअल लेना है, तो एक्चुअल लेना है, जो बड़ा रहेगा उसके लिए हम सेक्शन डिजाइन करेंगे। अगर छोटा रहेगा, क्रिटिकल रहेगा, तो आपका मेंबर फेल हो जाएगा, इसलिए जो मैक्सिमम है वो लेना है। तो मैक्सिमम कितना है 220.90 इंटू सिग्मा सीबीसी 7 डिवाइड बाय 2 इंटू डी। डेप्थ कितना है 520 माइनस एक्स 220.90 डिवाइड बाय 3 प्लस एम सी कितना है आपका 1.5 इंटू 13.33 माइनस 1, या सिंपली 20 है ना, कैलकुलेट किया है ना हमने, 20 माइनस 1 इंटू ए एस सी कितना है, एरिया ऑफ स्टील इन कॉम्प्रेशन 4.38 इंटू सिग्मा सी बी सी डैश हमने कैलकुलेट किया है यहाँ पे 5.73 इंटू डी 540 माइनस 40 सॉरी 520 है। ट्वेंटी माइनस 1 इंटू ए एस सी कितनी 452.4 इंटू 5.73 इंटू डी कितना है 560 माइनस 40 520 माइनस 40 कैलकुलेट एंड टेल मी द वैल्यू ऑफ मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस 173 इंटू 10^6 न्यूटन mm। सो MR इज इक्वल टू 127.17 किलो न्यूटन मीटर। सो दिस इज द मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस।